पटेल ऑटो इलेक्ट्रिक में आपका स्वागत है। देखो अर्टिका ZDI प्लस, ये देखो हमारे इग्निशन बटन पुश करने के बाद भी देखो की का सिंबल है और हमारे ये देखो हमारे की है, तो उसका देखो ये हो नहीं रहा है। देखो पुश बटन, तो इसको चाबी को रखते हैं सामने, ये देखो जैसे सामने रखते हैं वैसे इग्निशन आ गया है। और इसको एक बार प्रेस करते हैं और फिर हम क्लच दबा के गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। ये देखो हमारी गाड़ी स्टार्ट हो गई, तो हम बंद कर देते हैं। यह हमारा प्रॉब्लम आ रहा था, हम पहले इसको ये देखो इग्निशन करके स्कैनिंग करके चेक कर दिए। ये देखो हमने स्कैनिंग में कर लिया है। मैनुअल सिलेक्शन, ये देखो 2013 सुपर इंडिया और ये अर्टिगा। इग्निशन ऑन रखना है, देखो हमने रखा है इग्निशन ऑन। और ये हमारा हो रहा है स्कैनिंग। और एक एंटीना हमारे यहाँ पे आते हैं एंटीना, ये देखो हमारा एंटीना एकदम परफेक्ट है। ये देखो ये हम स्कैन करके चेक करते हैं, ECM को भी चेक करते हैं, BCM और हमारा जो है उसको पहले सिस्टम ABS को भी चेक करके बाद में पहले हमारा प्रॉब्लम क्यों आ रहा है वो चेक करते हैं। ये देखो अभी इग्निशन ऑन है। ये देखो चूहे ने पूरा वायरिंग ख़राब कर दिया है। देखो ये देखो, इसके लिए हमने सीट बेल्ट खोल के रखा है। देखो ये हमारा एंटीना का वायर था, तो हमने ये पूरा सीट खोल के, तो फिर हम ये देखो हमारा प्रॉब्लम आ गया। देखो ये हमारा देखो रियल एंटीना, पीछे का एंटीना का भी दिखा रहा है और यहाँ का आउट एंटीना देखो, ये दो दिखा रहा है फुल कोड लो कम्युनिकेट विद जैसे कंट्रोल मॉड्यूल। और इधर है टेम्परेचर सेंसर और हीटर का है प्रॉब्लम, तो हम पहले इसको क्लियर करके चेक करते हैं। इग्निशन ऑन रखना है, देखो ये हमने करके रखा है। ये देखो हमारा हो ही नहीं रहा है, तो हम उसका रियर एंटीना चेक करेंगे और साइड आउट साइड एंटीना भी चेक करेंगे। तो हमारे ये चेक करते पीछे का एंटीना का वायरिंग, ये देखो यहाँ का एंटीना एकदम परफेक्ट है। तो हम पीछे एंटीना का चेक करेंगे, इसको बंद करते हैं इग्निशन का। हम फिर पीछे का एंटीना का चेक करते हैं। ये हमने बॉक्स खोल लिया है, ये देखो, और ये हमारा एंटीना है देखो। और ये देखो यहाँ से चूहे ने वायरिंग काट दिया है, देखो। और ये हमारा वायरिंग है, ये देखो। तो हम पहले वायरिंग को ज्वाइंट कर लेते हैं पहले। ये देखो हमारे पीछे का एंटीना का वायरिंग है स्विफ्ट, ये देखो ये हमने एंटीना का वायर लगा दिया है। देखो रेड का रेड और ग्रीन का ग्रीन में लगा दिया है। और ये हमारा एंटीना है, ये देखो। तो हम आगे जाते हैं पहले, ये देखो अभी हमारा एक ही बार में आ गया। आप स्कैन करके भी देखेंगे। हमारे ABS में जो सेंसर का प्रॉब्लम है वो तो है ही, तो ABS उसको पहले एंटीना वाला चेक कर लेते हैं। हमारा हो रहा है, देखो एक ही बार में हमारा हो गया है, देखो एकदम परफेक्ट। और फुल कोड भी चेक कर लेते हैं फिर से कौन सा आ रहा है। हमारा स्कैन होने देते, थोड़ी देर वेट करना पड़ेगा। ये देखो हमारा हो गया स्कैन। आप चेक करते हैं, हमारा ग्लो प्लग वाला तो है ही और लो कम्युनिकेटर वाला भी है, ऑयल आउटसाइड टेम्परेचर भी है। तो ये हमारा रियर हिस्ट्री में चला गया, देखो। और ये देखो ये हमारा फोल्ड आ रहा था। और ABS का तो सेंसर डालना है, रियर राइट फ्रंट स्पीड सेंसर, लेफ्ट फ्रंट स्पीड सेंसर, राइट रियर स्पीड सेंसर वो भी डालना है। और ये हमारा एक ही फोल्ड है, तो हम पहले उसको क्लियर करते हैं, क्लियर कर देते हैं। और ये हमारा काम हो गया परफेक्ट, देखो
और जो ABS का है तो हमारा 2 सेंसर डालना पड़ेगा। यहाँ पे देखो उसका सॉकेट है ABS का, यहाँ पे डायरेक्ट वोल्टेज आना चाहिए दोनों में लगाने के बाद। और ये हमारा देखो, ये हमारा सेंसर है, दोनों मिला के डायरेक्ट वोल्टेज आना चाहिए। मल्टीमीटर को लगाना है इसमें, ये देखो। ये दोनों प्रोप में लगा देना है और मल्टीमीटर का और हमारा 20 वोल्टेज पे रखने का चेक करना है। हमारा प्रॉपर बड़ी वोल्टेज आना चाहिए, वो हमारा कंप्लीट है, आ रहा है वोल्टेज। तो हम उसको, ये देखो हमारा जो आया था प्रॉब्लम, ये था हमारा इसका डोर लॉक का है, डोर लॉक का। तो ये देखो हमारा परफेक्ट हो गया है, देखो एक ही बार में कंप्लीट। तो हम सब फिट कर लेते हैं। वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लेना। देखो एक ही बार में गाड़ी स्टार्ट, बंद किया, एक ही बार में गाड़ी स्टार्ट। ये देखो ये हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है। लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू, बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।